Good evening, all dear students. So in this session, we'll start HAL preparation. Okay, so that would be the first lecture for that preparation. And in today's lecture, we'll discuss about the questions, some digital logic questions. Okay, so there are some most expected questions. क्या इस type के pattern पे HAL digital logic से related questions को पूछ सकता है? So आज का session आप लोग जरूर देखें और इस session के अंदर देखिए कि किस type के questions आने की probability है और क्या आप इस type के questions solve करने के लिए ready हैं या नहीं. If you are ready, then first of all you should solve that particular question. Then I will give you the solution ताकि आप लोगों की preparation भी होती जाएगी और उसी के साथ में आपको पता चलेगा कि यस इस type का question आने वाला है तो हम उस type से ओके. सो बिफोर स्टार्टिंग दिस पर्टिकुलर सेशन, फर्स्ट ऑफ ऑल आई विल इंट्रोड्यूस माय सेल्फ अंकुश सकलेचा, हैविंग अ 10 प्लस ईयर ऑफ अ गेट टीचिंग एक्सपीरियंस. आई टॉट मोर देन 50,000 स्टूडेंट्स इन माय करियर. द सब्जेक्ट टेकन बाय मी ऑन दिस पर्टिकुलर प्लेटफॉर्म इज डिजाइन एंड एनालिसिस ऑफ एल्गोरिथम, डेटाबेस मैनेजमेंट सिस्टम, डिजिटल लॉजिक, थ्योरी ऑफ कंप्यूटेशन एज वेल एज कंपाइलर डिजाइन. I am also selected as a PhD scholar to pursue my PhD from IIT Indore. All of you can use my code, that is ANKS10, to get 10% off on Unacademy Plus subscription. There are many advantages of Plus, like live classes are there, crash courses are there, weekly tests are there, doubt solving sessions are there. All the sessions are available with English as well as Hindi tutor. Rank booster sessions are also there. If you want to go with iconic subscription, so you will get all the advantages of Plus. और उसके साथ में आपको मिलता है personal coach, जो कि आपकी preparation strategy पे आपको one to one guidance provide करता है. Study planner is there, study booster sessions are there, test analysis is there, as well as study material that consists of specialized notes as well as practice sets. If you want to go with Plus subscription, तो आप लोगों को different format available है. 12 month, 18 month, 24 month plan is there. You can apply the code, that is ANKS10, to get 10% off as well as no cost EMI. So 10% ka discount bhi milta hai, no cost EMI bhi aap logo ko milti hai. If you want to go with iconic, agar aap log iconic subscription ke saath jana chahte hain, then there is a 12 as well as 24 month plan is there. You can apply my code, that is ANKS10, to get 10% off as well as no cost EMI is also there. All of you follow me on unacademy.com. अगर आप लोगों ने मुझे अभी तक unacademy फॉलो नहीं किया है, देन फॉलो मी ऑन unacademy. फॉलो करने से क्या बेनिफिट होगा? जितनी भी स्पेशल क्लासेस होती हैं, जो कि unacademy की लर्निंग ऐप पे होती है, यू कैन एक्सेस ऑल द फ्री स्पेशल क्लासेस. ओके, और उनके लाइव नोटिफिकेशन भी आप लोगों के पास आ जाते हैं. वन मोर अनाउंसमेंट फॉर ऑल ऑफ यू इज दैट की एवरी संडे ऑफ अप्रैल, दैट मीन्स 11th, 18th एंड 25th को unacademy कॉम्बेट होने वाला है. ठीक है, इट इज द इंडियाज बिगेस्ट फ्री स्कॉलरशिप टेस्ट. तो फ्रीली आपको एनरोल करना है, सिंपली अप्लाई द कोड ANKS10 और इसमें एनरोल कर लीजिए. और इस संडे 11 AM 60 मिनट का एक टेस्ट होगा. इफ यू आर इन अ टॉप 3, यू विल गेट 100% स्कॉलरशिप फॉर प्लस सब्सक्रिप्शन. और इवन जो 100 टॉप 100 विनर्स होंगे, उनको भी एडिशनल डिस्काउंट मिलेगा. तो जल्दी से कोड अप्लाई करके एनरोल कर लीजिए. Now see the first question on the screen. So there are some questions like match the following. Okay, questions level, अगर हम HAL preparation, HAL की examination की बात करें, हिंदुस्तान एरोनॉटिकल लिमिटेड की examination की बात करें, तो question level बहुत ज्यादा tough नहीं आता है. ठीक है, आपके basics के ऊपर आता है, but you should have a knowledge about your subjects, your engineering subjects. आपके engineering के subjects का आपको knowledge होना चाहिए. So just tell me what would be the answer corresponding to this one. इस क्वेश्चन का रिजल्ट क्या आना चाहिए बताइए. Tell me what would be the answer for this. Is a somehow easy question, not that messed up. So try to find what would be the answer. And I will give you the solution. डेफिनेटली डियर, अभी टेक्निकल सेक्शन चल रहे हैं, टेक्निकल सेक्शन के बाद वैसे ही नॉन टेक्निकल भी होगा. सो डेफिनेटली आप लोग कनेक्ट रहिए, नॉन टेक्निकल सेक्शन पे भी आपको इन्फॉर्मेशन मिलेगी जरूर.
See, so what we can say for this, can we say that what is the work of decoder? So can we say corresponding to decoder there is a n lines to 2 raised to n line, that means n input line is there, 2 raised to n output line is there. What we can say about the multiplexer, can we say that the number of input lines are 2 raised to n and one output line is there, and similarly just reverse for demultiplexer. So what we can say, we can go with option second. So second ke saath hum log yahan pe ja sakte. So second is your answer. Now trying to find what would be the answer for this. The hexadecimal equivalent of this binary integer number is. Rajdev, definitely my plus course is launch on Unacademy very soon. I will let you know once it confirm. Now the hexadecimal equivalent of a binary integer number is what? Hexadecimal equivalent of binary integer number. You can see the integer number on a screen. Simply, you need to find the hexadecimal corresponding to that. 110101101. What we can say? Simply, you need to make a pair of four like this. Okay. So corresponding to that, we can say that it is one. Now for 10, we can say it is A. And it is 1101. So 1101, how much it is? We can say it become 13. So 13 ki corresponding kya aega? So what we can say, it is D. So 1AD is your answer. So simply you should go with D. Yeah? So you should remember ki aapko LS jo pairing karni hai, it should be done from LSB to MSB. Okay, to LSB to MSB pairing karenge. Initially agar nahi hai, so you can append number of zeros here. So you should go with option number D. Got it? So देखिए आप क्वेश्चंस बहुत इजी आने वाला है. बेसिक्स अगर हमारे क्लियर है देन डेफिनेटली वी कैन अटेम्प्ट दैट क्वेश्चन. नाउ टेल मी व्हाट वुड बी द आंसर फॉर दिस. अप्रोच दिस क्वेश्चन, अप्रोच दिस एंड टेल मी व्हाट इज द आंसर फॉर दिस. देखिए व्हाट यू वांट, यू नीड टू परफॉर्म द ऑपरेशन फॉर द बाइनरी इक्विवेलेंट ऑफ द फॉलोइंग डेसिमल नंबर्स. द सॉल्यूशन इन 8 बिट रिप्रेजेंटेशन इज व्हाट. सो यू नीड टू गिव द सॉल्यूशन इन 8 बिट. सो सी हियर, यू कैन डू वन थिंग हियर, नो नीड टू कन्वर्ट. देखिए यू नीड टू सॉल्व दैट क्वेश्चन विद द मिनिमम टाइम. तो ऐसा जरूरी नहीं है कि आप इसको कन्वर्जन करें और फिर पूरा सॉल्व करें. यू कैन डू वन थिंग, यू कैन डू वन थिंग. व्हाट? -14 plus -15, that means it gives you -29. So first of all, you need to find the binary of 29. What is the binary of 29? So just calculate the binary value of 29. We can say that it is 11101, 11101. But you need to convert that into the 8-bit. Yes, sir, 5-bit number. Hai. Then 6, 7, 8. So that is the 8-bit of 29. आपको -29 निकालना है. That means you need to take a 2's complement of this. क्योंकि जो भी नंबर सिस्टम में होते हैं, वो 2's complement फॉर्म में रिप्रेजेंट करते हैं. सो टूज कॉम्प्लीमेंट आप निकालेंगे और इसका दैट वुड बी योर आंसर. सो व्हाट वी कैन से, अगर हम लोग एलएसबी से एमएसबी रीड करते हैं तो फर्स्ट वन आता है, उसके बाद की सारी बिट आप रिवर्ट कर दीजिए. सो 1000111. सो व्हाट वी कैन से, वी कैन गो विथ ऑप्शन ए. सो ऑप्शन ए के साथ हम लोग जा सकते हैं. सो इट इज अ वेरी सिंपल क्वेश्चन, बट फास्ट एग्जीक्यूशन के लिए आप डायरेक्ट एडिशन परफॉर्म कर दो और उसके बाद उसका बाइनरी कन्वर्जन कर दो. ठीक है, और बाइनरी का आपको माइनस में नंबर है तो नेगेटिव है, इसे टूज कॉम्प्लीमेंट निकालना था, इसलिए हमने टूज कॉम्प्लीमेंट आइडेंटिफाई किया यहाँ पे. नाउ टेल मी व्हाट वुड बी द आंसर फॉर दिस. यू नीड टू सिंप्लीफाई दैट यूजिंग के मैप. के मैप से सिंप्लीफाई करिए और इसका आंसर क्या आना चाहिए बताइए. ट्राई टू फाइंड दिस. दिस इज ऑल्सो सिंपल क्वेश्चन. सिंपली वी नीड टू सिंप्लीफाई दैट यूजिंग के मैप.
ऑल ऑफ यू ऑल्सो रिप्लाई इन चैट बॉक्स, सभी चैट बॉक्स में रिप्लाई भी करें अपना क्वेश्चन का जो सॉल्यूशन है. सो यू कैन क्रॉस वेरीफाई योर आंसर एंड देर इज अ टू वे कम्युनिकेशन, सो इट वुड बी मोर इंटरेक्टिव. तो आप सभी लोग रिप्लाई भी करते जाइएगा, मैं आप लोगों के आंसर कमेंट बॉक्स में देख रहा हूँ. सो यू शुड रिप्लाई द आंसर. सी है, इट इज ऑल्सो नॉट दैट मच टफ क्वेश्चन, बट यू शुड हैव अ नॉलेज अबाउट द की मैप. सो की मैप का नॉलेज है अगर आपको, तो आप डेफिनेटली इस क्वेश्चन को अप्रोच कर पाएंगे. सिंपली वी नीड टू मेक अ 4x4 की मैप. तो 4x4 का एक मैट्रिक्स हम लोगों ने बना लिया. ओके, देर इज अ ए बी एंड करेस्पॉन्डिंग टू दैट देर इज अ सी डी. सिंपली इट इज व्हाट वी कैन से, 00 इज देयर, 00, 01, 10, 11. सो इट इज 11 एंड 10. सो 00, 01, 11 एंड 10. Like that. Now simply what we can say, we can put a number here. So it is 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, and 15. This give the value corresponding to the each cell. So, आप देख सकते हैं कि 0, 1, 2, सो 0 दिस इज 1 एंड 2 इज देयर, 8 हियर, 9 हियर, देन 12 एंड 13. सो देयर इज अ 12 एंड देयर इज 13. सो यू शुड पुट 1 हियर. नाउ द 10, 11, 14, 15 इज डोंट केयर. सो 10, 11, 14, 15 इज डोंट केयर. ओके, नाउ सी, तो सिंपली आपका ये मैट्रिक्स बन गया. रिमेनिंग वैल्यूज वी कैन से दैट यू कैन अपेंड 0. सो रिमेनिंग सेल्स आर 0. आपको क्या करना है, लार्जेस्ट चूज करना है. अमंग दैट यू नीड टू चूज द लार्जेस्ट. ओके, हियर वी कैन से दैट इट इज ए बार बी बार, इट इज ए बार बी, दिस इज ए बी, दिस इज ए बी बार. सिमिलरली इट इज सी बार डी बार, सी बार डी, सी डी एंड सी डी बार. ओके, सो लार्जेस्ट पेयर हमें चूज करना है. सो दैट वुड बी द लार्जेस्ट पेयर. सो यू शुड चूज दिस वन. सो ये हमने चूज किया. सो हियर वॉट वी कैन से, हियर वी कैन से दैट वी नीड टू गो विथ ए. सो करेस्पॉन्डिंग टू दैट हमें ए मिल जाएगा. ए इज कॉमन. ओके, नाउ द अनादर लार्जेस्ट फॉर दिस 1, 1. सो वी कैन से दैट वी नीड टू गो विथ दिस वन, दिस 2, 1 एंड दिस 2, 1. सो दैट इज द पेयर ऑफ 4. इन दैट कंडीशन वी कैन से दैट हियर कॉमन इज, हियर कॉमन इज बी बार एज वेल एज सी बार. सो दैट इज बी बार, सी बार. Now for this corner one, we need to go with all four corners like this. So we can say that here common is a B bar as well as D bar. So for this it is B bar D bar. Okay. So what we can say for this? Can we say that B is your answer? A plus B bar D bar plus B bar C bar. Okay. So your answer is B. B is correct answer. Now tell me another simple question. What would be the hexadecimal equivalent of this particular number? Okay, so solve this carefully and tell me what would be the answer. Solve this carefully and tell me what would be the answer for this. You can see the number is 0. 5 1s, 2 0, 0, 4 1s, 3 0 and 2 1s, like that. You need to make a pair of 4 4 from LSB to MSB. This is like that. Now, can we directly go with option C because we know that it is 7. So no need to solve the complete question in to solve this type of question fastly. We can directly go with option C. So शुरू में ही 7 हमें मिल गया. This is C, this is D, this one is E, and that one is 3. That one is 3. Okay. Now tell me what would be the answer for this. Rate of a signal is 10 millisecond and what its frequency in hertz. So iska frequency hertz mein kitna hoga. It's also a simple question, but if you have a knowledge,
तो डायरेक्टली आप आंसर इसका निकाल ही सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, क्वेश्चन सिंपल है। और इसी टाइप की क्वेश्चंस जो है वो आते हैं बिकॉज यू नीड टू सॉल्व अराउंड 160 क्वेश्चंस टोटल इन 2.5 आवर। ओके, सो अप्रोक्सीमेटली 150 क्वेश्चंस और 160 क्वेश्चंस आ देयर एंड 150 मिनट्स आ देयर। सो यू नीड टू सॉल्व ईच एंड एवरी क्वेश्चन विद इन अ मिनट, 1 मिनट से कम में करना है। तो उसी उसी हिसाब से क्वेश्चन फॉर्मेशन होगा कि आप उतने टाइम में उस क्वेश्चन को अटेम्प्ट कर पाए। ओके, सो मैक्सिमम क्वेश्चंस आर लाइक दैट कि इफ यू हैव अ नॉलेज, इफ यू हैव अ थ्योरेटिकल नॉलेज, यू कैन जस्ट टिक द क्वेश्चन एंड गो टू द नेक्स्ट क्वेश्चन। सिर्फ टिक करते जाना है, आगे बढ़ते जाना है। थोड़ा बहुत टेक्निकल में कैलकुलेशन आ सकता है, तो बहुत सारे क्वेश्चंस ऐसे होंगे जो टिक करोगे तो उन कैलकुलेशंस को आपको करना होगा बस। सो टेल मी व्हाट वुड बी द आंसर फॉर दिस। सो वी नो दैट द सिग्नल टाइम इज 10 मिली सेकेंड, देन व्हाट इज द फ्रीक्वेंसी इन हर्ट्स? सो वी कैन से दैट इट इज 1/10, मिली को 10^3 लिख सकते हैं दैट इज, एंड व्हाट वी कैन से इट इज इन टर्म्स ऑफ हर्ट्स, 1/10, 10^-3, दैट इज इन टर्म्स ऑफ हर्ट्स। ओके, सो इट्स सिंपली 100 हर्ट्स। सो वी शुड गो विद ऑप्शन बी। नाउ टेल मी व्हाट वुड बी द आंसर फॉर दिस क्वेश्चन? इट इज अनदर सिंपल क्वेश्चन। एनी सेट ऑफ बूलियन ऑपरेटर्स दैट इज सफिशियंट टू रिप्रेजेंट ऑल बूलियन एक्सप्रेशन इज सेट टू बी कंप्लीट। विच ऑफ द फॉलोइंग इज नॉट अ कंप्लीट सेट? विच ऑफ द फॉलोइंग इज नॉट अ कंप्लीट सेट? सो वॉट वी कैन से फॉर दिस? सो एज यू नो दैट देर आर टू टाइप ऑफ यूनिवर्सल गेट, है ना, दो टाइप के यूनिवर्सल गेट होते हैं। एक होता है नैंड गेट, देर इज वन गेट दैट इज नैंड गेट, एंड अनादर वन इज दैट इज नॉर गेट। सो वी कैन से दैट देर आर यूनिवर्सल गेट। सो ये जो गेट है ये यूनिवर्सल गेट है, ठीक है, एंड वी कैन मेक एनी गेट विद द हेल्प ऑफ दिस यूनिवर्सल गेट। हम कोई भी गेट बना सकते हैं। सो नोर की हेल्प से हम कुछ भी बना देंगे। नॉट प्लस ओर इज लाइक अ नोर, एंड एंड प्लस नोट इज लाइक अ नेंड। सो दे ऑल आर वी कैन से दैट कंप्लीट सेट। सो ए इज योर ऑप्शन। विद द हेल्प ऑफ ए वी कांट मेक एवरी एक्सप्रेशन। सो ए इज योर आंसर। नाउ टेल मी व्हाट वुड बी द आंसर फॉर दिस क्वेश्चन? इज अनादर सिंपल क्वेश्चन रिलेटेड टू द नंबर सिस्टम, बट यू नीड टू अप्रोच द क्वेश्चन एंड टेल मी व्हाट वुड बी द आंसर। जस्ट लाइक दैट, देयर इज अ नंबर 224 बेसिस आर, देयर इज अ नंबर 13 बेसिस आर। चेक दिस वन एंड टेल मी व्हाट वुड बी द आंसर फॉर दिस। क्या ऑप्शन होगा इसमें से बताइए आप। कैन वी से इट्स सिंपली जस्ट लाइक दैट कि यू नीड टू परफॉर्म इज 2R² + 2R + 4 इज लाइक R² + R+3, एंड स्क्वायर रूट हटाना है, सो वी कैन मेक अ होल स्क्वायर ऑफ दिस। So we can make whole square of this. Okay. Now see, on solving that, what we can say? You will get two values of r, है ना? R की दो values आ रही होंगी आप लोगों की। कौन कौन सी value आ रही है? One is +5 and the second one is -1. Okay. So what we can say? Negative values को आपको ignore करना है। Simply you need to solve this particular equation. Ignore the negative value, क्योंकि base कभी भी negative नहीं होता है। So you should go with the positive value that is +5.
So D is your answer. You should go with plus 5. Now tell me what would be the circuit. ये circuit क्या represent कर रहा है? What is represented by the circuit? So is another simple question. डायरेक्टली अगर आपको इफ यू नो द सर्किट, अगर आपने फुल एडर हाफ एडर के सर्किट देखे होंगे देन यू कैन डायरेक्टली पिक द ऑप्शन कि इट इज फॉर एडर, विच टाइप ऑफ इट इज एडर और अ सबट्रैक्टर क्या है क्या नहीं है, ये आप डायरेक्टली और इजीली इसको फाइंड आउट कर पाएंगे. ओके या या एंड यू शुड रिमेंबर पॉइंट हियर कि जो एच ए एल प्रिपरेशन है उसमें क्वेश्चंस रिपीटेशन भी बिल्कुल हो सकते हैं, नो इशू विद दैट. इट मे पॉसिबल कि क्वेश्चन फ्रॉम पर्टिकुलर गेट का क्वेश्चन भी आ सकता है, इसरो का भी आ सकता है और डिफरेंट क्वेश्चंस भी आ सकते हैं और न्यू भी आ सकते हैं, बट द लेवल ऑफ क्वेश्चन इज जस्ट लाइक दैट. ओके सो दिस आर द एक्सपेक्टेड क्वेश्चंस. इस टाइप की क्वेश्चंस जनरली बनते हैं. सो व्हाट वी कैन से फॉर दिस, सो इट इज फुल सब्ट्रैक्ट. So your answer is B. You should go with B. Okay? So यहाँ पे difference और borrow के लिए ये circuit बनाया हुआ है and simply it is for the B. Now tell me what would be the answer for this question. It is also very interesting question. So try to find and give me what would be the answer for this. देखिए दो चीजें हैं क्वेश्चंस को सॉल्व करने के लिए. एक तो क्या है कि आप बेसिक अप्रोच के थ्रू जाते हैं, डेफिनेटली यू विल अचीव योर आंसर बट इट टेक्स सम टाइम. अगर कुछ स्मार्टली सोच पाते हैं और क्वेश्चन को जल्दी अटेम्प्ट करते हैं देन इट वुड बी मोर बेटर है ना, तो वो और ज्यादा सही होगा. सो अगर ऐसा कुछ कर सकते हैं देन जरूर उस क्वेश्चन को उस तरीके से करिएगा. सो ट्राई दिस वन एंड टेल मी व्हाट वुड बी द आंसर फॉर दिस. Check this one. Okay, see here, see what we can do in this particular case. हमें क्या करना है, सिंपली इस इक्वेशन को सॉल्व करना है कि यू हैव टू ऑप्शन. आइदर सिंपली जस्ट कैलकुलेट दैट 3 इंटू 512 प्लस 7 इंटू 64 प्लस 5 इंटू 8 प्लस 3. ओके सॉल्व दिस वन, एक नंबर आ जाएगा दैट इज द डेसिमल नंबर. यू नीड टू चेंज दैट नंबर टू द बाइनरी. ओके और फिर उसमें नंबर ऑफ वंस काउंट कर लीजिएगा, उस बाइनरी में नंबर ऑफ वन कितने. Is a question like that? ना तो इसी तरीके का ये क्वेश्चन है. Is this question like that? कि आपको वो कैलकुलेट करके बताना है. ठीक, अब हम देखते हैं कि इसमें कितने आएंगे. ठीक है, सो हम किस तरीके से इसको क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते हैं. सो जस्ट सी हियर विदाउट कैलकुलेटर, इफ वी हैव अ कैलकुलेटर वी कैन डू लाइक दिस. अदरवाइज व्हाट वी कैन से इट इज 3 इंटू 512, वी कैन से इट इज 2 प्लस 1 इंटू 512 प्लस 7 को आप लोग क्या लिख सकते हो, इट इज 4 प्लस 2 प्लस 1 इंटू 64 प्लस 5 इज 2, व्हाट वी कैन से इट इज 4 प्लस 1 लाइक दिस इंटू 8 एंड प्लस 3 इज 2 प्लस 1 लाइक दैट. सो 512 इंटू 2 इट बिकम 1024 प्लस 512 प्लस इट इज 64 इंटू 4. So it is 64 is 2 raised to 6 and 2 is square, 2 raised to 8, 256 is there, plus it is 64 into 2, that means it become 128 plus 64, it is 32 plus 8 plus 2 plus 1. आप देख सकते हैं जो नंबर्स हैं 1024 किसको रिप्रेजेंट करता है, वी कैन से दैट टोटल द नंबर इज 11 बिट लॉन्ग. सो 11 बिट लॉन्ग आपका नंबर होगा, 10 जीरोस होंगे और एक 1 होगा. सो एक 1 ये आपको दे देगा, ये 10th पोजीशन पे 1 देगा, ये आपको 9th पोजीशन को 1 देगा, ये फिर 8th पे 1 आ जाएगा,
then that is also gives you one, this also gives you one, this also gives you one, this also gives you one, and this also gives you one. Addition जो होगा that is the 11 bit long number, but out of that 11 you can see here कि यहाँ पे एक तो 16 मिसिंग है और एक 4 मिसिंग है, ठीक है, मतलब 2 जीरोस रहने वाले, बाकी सारे 1 होने वाले. वी कैन से कि बी इज योर आंसर. सो यू कैन गो लाइक दिस, तो आप इस तरीके से जा सकते हो, या फिर टोटल नंबर का मल्टीप्लीकेशन जो इक्वेशन है उसको कैलकुलेटर से सॉल्व कर लो, 2027 आएगा, और उस नंबर का बाइनरी निकाल लीजिए, ठीक है. जनरली होता है क्या है, व्हेन वी नीड टू कैलकुलेट द बाइनरी, तो जनरली अगर हमारे कैलकुलेटर से बाइनरी परफॉर्म नहीं हो रहा है, देन वी नीड टू मेक अ डिवीजन, सो इट टेक्स सम टाइम, सो वी कैन गो लाइक दिस. नाउ टेल मी व्हाट वुड बी द आंसर फॉर दिस क्वेश्चन, इट इज अनदर सिंपल क्वेश्चन. So tell me what would be the answer for this one. जीरो पॉइंट सेवन फाइव डेसिमल सिस्टम इज इक्विवेलेंट टू इन ऑक्टल. यू नीड टू फाइंड व्हाट वुड बी द ऑक्टल रिप्रेजेंटेशन फॉर दिस. So check it and tell me what is the octal representation corresponding to this. So you can do one thing, you can change 0.75 to binary. So it is 0.11 and we can say 0, and you can change that number to octal. So just make a pair of 3, it's 6 only. So you should go with A. Now tell me, is another simple question. Tell me what would be the answer for this. न्यू बैच ऑन अन अकेडमी प्लस इज गोइंग टू स्टार्ट फ्रॉम 7th ऑफ अप्रैल. तो न्यू बैच 7th ऑफ अप्रैल से स्टार्ट हो रहा है बेटा. इन एस आर लैच मेड बाई क्रॉस कपलिंग टू नैंड गेट्स, इफ बोथ एस एंड आर आर सेट टू जीरो, देन रिजल्ट विल बी इन. सो वॉट इज द रिजल्ट फॉर दिस. सो अगर एस आर में हमने नैंड गेट के थ्रू इम्प्लीमेंट किया हुआ है, और अगर हम इसको जीरो पे सेट करते हैं दोनों को, तो हम क्या कह सकते हैं, यस डेफिनेटली वी कैन से दैट इट इज इनडिटर्मिनेट स्टेट. सो डी इज योर आंसर, इट इज इनडिटर्मिनेट स्टेट. ओके, नाउ ट्राई टू फाइंड व्हाट वुड बी द आंसर फॉर दिस, इज ऑल्सो अ काइंड ऑफ सिंपल क्वेश्चन. चेक इट वंस एंड टेल मी व्हाट वुड बी द रिजल्ट करस्पॉन्डिंग टू दिस. तो बूलियन एक्सप्रेशन सिंप्लीफाइड, अगर हम इसको सिंप्लीफाई करते हैं तो इन 4 में से किस ऑप्शन को हमें टिक करना चाहिए, वी नीड टू गो विथ विच वन. कृतिका फॉर एच ए एन यू नीड टू प्रिपेयर, सो सिंपली That would be the batch. इसमें हम लोग ऑलरेडी क्वेश्चंस डिस्कस कर रहे हैं कि किस टाइप के आ सकते हैं, बट इफ यू वांट टू प्रिपेयर, सो प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस जो हैं आपके पास यूजीसी नेट के हैं, या प्रीवियस कोई भी एग्जामिनेशन के क्वेश्चंस हैं, यू कैन सॉल्व एनी क्वेश्चन, है ना, सो इज बेटर फॉर यू. नाउ सी बुलियन एक्सप्रेशन अगर हम लोग बात करें, इट इज ए प्लस सी बार बी बार प्लस सी बार. ओके, वी कैन सिंप्लीफाई दैट, सो वॉट वी कैन से, इट इज जस्ट लाइक ए बी बार प्लस ए सी बार इज देयर, सी बार बी बार इज देयर प्लस सी बार इज देयर. ओके, सो व्हाट वी कैन से दैट
this whole complete we can write C bar, and this is A B bar. So A is your answer. So directly आप A पे टिक कर सकते हो, ठीक है. So for this A is your answer. Now tell me what would be the best answer for this? What is the best simplified expression corresponding to that? Check it once. देखिए देर आर सर्टेन थिंग्स एग्जैक्टली संदीप, देर आर सर सर्टेन सब्जेक्ट्स, दे आर द न्यू सब्जेक्ट्स. ओके, न्यू मीन्स व्हाट वी कैन से दैट कि जनरली गेट के लिए हम लोग उन सब्जेक्ट्स को प्रिपेयर नहीं करते, लाइक जनरल अवेयरनेस हुआ, ठीक है. बट हालांकि रीजनिंग और जो एप्टी का सेक्शन है, इंग्लिश का सेक्शन है, इट इज अ समहाउ वेरी इजी सेक्शन. सो इफ यू हैव सर्टेन नॉलेज देन डेफिनेटली यू कैन सॉल्व. सो यू शुड मोर फोकस ऑन टेक्निकल. टेक्निकल 100 दैट मीन्स व्हाट कि यू शुड से कि 100 में से आपको 100 के आंसर्स आने चाहिए, आप मैक्सिमम आंसर्स आप लोगों को आने चाहिए. सो 100 प्लस 40 अगर हम करते हैं तो 140 तक जाते हैं. जनरल अवेयरनेस 20 मार्क्स का है और उसमें थोड़ा बहुत कुछ आता है और थोड़ा छूट भी जाएगा तो दिक्कत नहीं है, बट इधर अच्छा फोकस होना जरूरी है उसके लिए. सो हियर इन द एक्सप्रेशन बाय राइटिंग दिस फर्स्ट ए एज बाय राइटिंग द फर्स्ट टर्म ए एज ए प्लस बी जीरो द एक्सप्रेशन बेस्ट सिंप्लीफाई एज what we can say. Simply we can say that it is like a bar plus a bar b bar. A bar हमने common लिया, we can say it is a 1 plus b bar, it is the 1 only. So your answer is simply a bar. So you should go with c. तो so c के साथ आप लोग जाइए. Will resume ISRO batch again after doing that. Okay, क्योंकि ISRO का notification अभी तक आया नहीं है, ठीक है. So उसके पहले HAL का examination है, इसलिए हम लोगों ने HAL का preparation start कर दिया, क्योंकि इसकी exam date भी आ चुकी है, तो हमें इसकी preparation करनी है. जैसे ये preparation खत्म होगी, इसकी exam खत्म होगी, again हम लोग ISRO को resume करेंगे and hope कि तब तक ISRO notification आ जाए. Tell me what would be the answer for this circuit? ट्राई टू फाइंड इस सर्किट का आंसर क्या होना चाहिए, कोशिश करिए. सो सी देयर इज अ एक्स, यू कैन सी हियर देयर इज अ एक्स ऑर गेट. ओके, So what we can say for this? What is the output y? XOR क्या कहता है? If both results are zero, then it is zero only. So आप देख सकते हैं यहां से हम zero pass कर रहे हैं. It gives you zero. This is also zero. So zero. This is also zero. So zero. So ultimately your answer is B, it is 0 only, okay. Now tell me which of the following is not a valid rule for XOR, is another simple question. Which of the following is not a valid for XOR? So what we can we say that key if both term is zero, then your result is zero. If both term is one, then it is one, it is false. Kyunki ye false. Okay. Okay, so what we can say, what about D? So dekhiye D ka concept simple sa kya hua, B X or B. मतलब इफ बोथ आर सेम देन रिजल्ट इज जीरो, सो यस हम वो कहते ही हैं, इसलिए बी फॉल्स है आपका. टेल मी व्हाट वुड बी द आंसर फॉर दिस, इज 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 अ इज आल्सो अ गेट क्वेश्चन, गेट में भी ये क्वेश्चन आया था. सो ट्राई टू फाइंड व्हाट वुड बी द आंसर फॉर दिस वन.
The number of flip-flop required to design mod 272 counter, mod 272 counter design करने के लिए हम लोगों को कितना बिट का या कितने नंबर ऑफ फ्लिप-फ्लॉप लगेंगे, ओके? सो व्हाट वी कैन से, वी रिक्वायर एन फ्लिप-फ्लॉप एन फ्लिप-फ्लॉप फॉर 2 raised to n mod counter. Okay. So, अगर n का वैल्यू हम 8 लेते हैं तो इट इज अप टू 256. सो नेक्स्ट इज 2 raised to 9. तो 9 बिट का नंबर एटलीस्ट आपको लेना होगा, तब जाके आप इस काउंटर को इंप्लीमेंट कर पाएंगे. सो योर आंसर इज बी. सो यू शुड गो विथ बी. तो बी से बी आंसर आप लोगों को यहाँ पे टिक करना होगा. Now tell me the Boolean expression is simplified as. What is corresponding to this? Check this one. You need to simplify the Boolean expression. Boolean expression का simplified जो result होगा वो क्या? So simply here what we can say, that is your expression is a bar plus b, there's a c bar. Okay. Now we say solve karenge, to what we can say that it is a plus b bar plus a bar, and corresponding to that is b bar plus b. That is C bar. Okay. So on solving, okay. So on solving that, what we can say, it gives you, या फिर आप इसको इस तरीके से भी approach कर सकते हैं. Yes, like a plus this, so it is a plus a bar, or with this. A plus B and there is plus B bar. A plus A bar is simply it is 1, and with the help of that we can achieve AC bar. So we can say that AC bar is also your answer. Okay. Now see this one, the addition of 4-bit 2's complemented number. The addition of 4-bit 2's complemented number is in a binary number already aapko given hai. So simply this is based on complement of two numbers. So two number ka complement aap logo ko perform karna hai, complemented addition perform karna hai, or need to find the result. So you need to find the result.
Addition of two numbers, the first 1101 and 0100. Okay, so when we need to take the 2's complement of this 2, so 1 plus simply 0 is 1, 0, 1 plus 1, 0, carry 1, 1 plus 1, 0, carry 1. We need to discard the outer carry. So outer carry hum logo ko discard karna hai. So your answer is 0001. Now we need to check that ki ye jo result hai ye with overflow hai ya without overflow hai. So how we can check? To jo aapka most significant bit hota hai uska in carry kya hai? 1. Out carry kya hai? 1. So 1 xor 1 nikalne pe result aapka kya aa jayega? It is 0. So if 0, that means no overflow. So agar 0 aata hai to koi overflow nahi hai. If 1, then overflow. So what we can say, you should go with answer C. So C ke saath aap log jaiye isme. So C is your answer. 0001 with no overflow. Now tell me what would be the answer corresponding to this question. Write once and tell me. N square is equals to 7601 base 8, where n is a positive integer, then what would be the value of n? N ka value kya hoga? These numbers are in base. Okay, so option A is just like that, it is 241, that is in base 5. Option B is 143 in base 6. Option C is 165 in base 7. And option D is 39 in base 16. So you need to check this. Check it once. Seven six zero one octal. Octal two. First of all, what you can do? You can do one thing here. Isko decimal mein change kar le sabse pehle. So octal to decimal conversion aap log yahan pe karenge, to it would be better for you. Okay. So octal decimal conversion kariye aur octal to decimal convert karne ke baad, jo aapko result aa raha hai, n square hai, to aap uska square nikal lijiye, to aapko n ki value mil jayegi. ठीक है? So n ka value aapko mil jayega. ठीक है? So what we can say, decimal corresponding to this is 3969. So n square, it is 3969. And what we can say, base is 10. So we need to find the value of n. So is the square root of 3969. So 3969 ka square root nikal lijiye, kitna aega? We can say that it is 63. So the value of n is 63 in base 10. So base 10 mein 63 aa raha hai. So, in mein se kaun sa option hai jo base 10 mein aapko 63 dega. So, simply you need to convert that values. So, here what we can say is 2 into 5 square. That means it is 25 plus 4 into 5 plus 5 plus 1. So, it is 50 plus 20 plus 1. Similarly,
change this one. So it is 6 square. That means 36 plus 24 plus 3. It gives you 63. So what we can say? You should go with option B. So B ke saath aap log ja sakte hain. Theek hai? So that is the way, that is the approach to solve that question. I think one question mein issue aa raha tha yahan pe. Yes. See this question once again. Yeah. देखिए सबसे पहले हमने यहाँ पे a प्लस बी बार प्लस ए बार बी हमें दिया हुआ है. हम इसको ओपन करेंगे. सो यू कैन से दैट इट इज बी बार a प्लस ए बार बी हमने लिख दिया. दैट वुड बी द बी बार. वी आर अप्लाइंग दिस. सो वी कैन से दैट इट इज a प्लस ए बार एंड a प्लस बी एंड देर इज बी बार. इट गिव्स यू वैल्यू 1. सो दिस इज a प्लस बी बार. Here b plus b bar is again 1, so it is a plus 1. A plus 1 is 1 only. And dot c bar. So your answer is c bar. Yes. So you should go with option c. Okay. C is the exact result after simplification. So c ke saath aap logo ko jana hai is question mein. Okay. So don't use option a. C is correct answer. For this answer is b. So this type of questions may asked in HL examination related to the digital logic. कल के सेशन में हम कुछ और क्वेश्चंस करेंगे डिजिटल लॉजिक से रिलेटेड, ताकि ये जो दो सेशन है इनमें जितने भी डिजिटल से रिलेटेड क्वेश्चंस बन सकते हैं या मोस्ट एक्सपेक्टेड क्वेश्चन है या जिस तरीके से एचएल में पूछा जा सकता है वो सारे क्वेश्चंस आप लोगों के कवर अप हो जाएंगे. तो मैक्सिमम आपकी प्रैक्टिस हो जाएगी और एक आइडिया और एक लॉजिक लग जाएगा कि आप अभी फिलहाल जिस स्पेसिफिक लेवल पे हैं उससे अगर आपको आज जितने हमने क्वेश्चंस किए अगर ये सारे आप सॉल्व कर पा रहे हो, या फिर अगर कोई सॉल्यूशन गलत हुआ और सॉल्यूशन को आपको समझ में आ रहा है कि व्हाई योर सॉल्यूशन इज रॉन्ग, देन डेफिनेटली यू विल बी रेडी फॉर दैट पर्टिकुलर एग्जाम. और अगर कहीं कुछ कॉन्सेप्ट में कमी है तो यू शुड रिवाइज योर नोट्स ऑल्सो. तो साथ ही साथ रिवाइज करते जाइए. बहुत ज्यादा समय नहीं है एग्जामिनेशन रिटर्न टेस्ट में. जैसा कि मैंने एक नोटिफिकेशन में बताया भी था कि आपके पास कंप्लीट जो प्रोसेस है, ठीक है, सो आज से फिफ्थ के बाद हम बात के चले कि यू हैव अप्रोक्सीमेटली 19 to 20 डेज फॉर द एग्जामिनेशन. सो आपको 19 डेज के अंदर कंप्लीट करनी है चीज है. ठीक है. वंस अगेन इफ यू वॉन्ट टू ज्वाइन द प्लस सब्सक्रिप्शन, अगर आप लोग प्लस सब्सक्रिप्शन को ज्वाइन करना चाहते हैं देन there are a different month format. 12 month is there, 12 month is there, 18 month is there, 24 month is there. You can apply my code, that is ANKS10, to get 10% off. If you want to go with plus subscription, so ANKS10 code apply karke aap iconic subscription bhi le sakte hain, plus bhi le sakte hain, dono pe hi aapko 10% ka off yahan pe milega. All of you also follow me on unacademy.com. अगर आप लोगों ने अभी तक follow नहीं किया है then follow me on unacademy. Follow करने से क्या benefit होगा, जितनी भी special classes होती है जो कि unacademy की learning app पे absolutely free है, you can access all free special classes. अभी free special classes में algorithm subject चल रहा है, ठीक है, so all of you can join that algorithm subject. Timing जो algorithm का है that is 10:30 PM from tomorrow. Okay, so कल से 10:30 PM पे हम लोग algorithm को again resume करेंगे और वहाँ पे अब नया जो टॉपिक हम लोग का स्टार्ट होने वाला है डिवाइड डायनामिक प्रोग्रामिंग हम लोग स्टार्ट करने वाले हैं. ग्रीडी और बाकी चीज़ें हम लोग कवर अप कर चुके थे. सो सिंपली आप सभी ज्वाइन कर सकते हैं. इफ़ यू आर द फर्स्ट टाइम लर्नर ऑन अनअकैडमी देन यू कैन अप्लाई द कोड ANKS10 ताकि आप वहाँ पे फ्रीली इनरोल हो सके. तो फ्री कोड के लिए भी आपको यही यूज़ करना है. वंस अगेन अगर आप अनअकैडमी प्लस सब्सक्रिप्शन बिल्कुल फ्री चाहते हैं तो आप लोगों को 11, 18 और 25 अपकमिंग आपके स्कॉलरशिप टेस्ट होने वाले. यू शुड अपियर इन दैट टेस्ट एंड अप्लाई माई कोड ताकि आपको सब्सक्रिप्शन बिल्कुल फ्री मिल जाए. ठीक है. सो 11 AM एवरी संडे टेस्ट होता है 60 मिनट का. टॉप 3 विनर को 100% स्कॉलरशिप मिलेगी. जो 100 विनर्स है उनको एडिशनल डिस्काउंट भी मिलेगा. अप्लाई द कोड दैट इज ANKS10. टेलीग्राम चैनल आप लोग ज्वाइन कर सकते हैं. इस चैनल पे भी लिंक्स आती है सेशन की, उन लिंक्स पे क्लिक करके डायरेक्टली आप लोग क्लासरूम में एंटर हो सकते हैं. सो थैंक यू गाइस, लाइक दिस सेशन एज वेल एज शेयर दिस सेशन विद योर फ्रेंड्स ऑल्सो ताकि उनकी भी हेल्प हो पाए एंड सब्सक्राइब दिस चैनल टू. थैंक्स टू ऑल. बाय बाय. टेक केयर.